नमस्कार, मैं हूं विनय पाठक। एवी न्यूज़ में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के जनपद पीलीभीत के टाइगर रिजर्व एरिया की, जो चूका स्पॉट के नाम से जाना जाता है। इस पर्यटक स्थल को 15 नवंबर से सैलानियों के लिए खोल दिया गया है। प्रकृति की हसीन वादियों में जंगली जानवरों को नज़दीक से देखने का लुत्फ लोग उठाने लगे हैं। उत्तर प्रदेश का जनपद पीलीभीत तराई की वादियों में बसा है। नैनीताल से सटा होने के कारण यहाँ की छटा देखते बनती है। पीलीभीत को मिनी पंजाब भी कहा जाता है, जहाँ एक ओर नेपाल की सीमा से सटा है तो वहीं दूसरी ओर चाइना का बॉर्डर इससे कुछ दूरी पर ही है। पीलीभीत को मिनी पंजाब भी कहा जाता है। एक तरफ नदियां हैं और दूसरी तरफ जंगल पीलीभीत के प्राकृतिक नज़ारे को अलौकिक बना देते हैं। वहीं पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। यहाँ पर चूका स्पॉट पिकनिक स्पॉट के रूप में जिस तेजी से विकसित हुआ है, वह आने वाले समय में देश के कोने कोने में अपनी शीघ्र ही पहचान बना लेगा। यहाँ से प्रकृति के नज़ारे और जंगली जानवरों को नज़दीक से देखने की अनुभूति जिंदगी में अलग ही रोमांच पैदा करती है। सफारी से लोग यहाँ पर पूरा आनंद उठाते हैं। टाइगर रिजर्व में प्रकृति प्रेमी जंगल की छटा करीब से निहारते हैं। टाइगर रिजर्व का इको टूरिज्म स्पॉट चूका बीच 15 नवंबर से देसी और विदेशी सैलानियों के सैर सपाटे के लिए खोल दिया गया है। पर्यटन सत्र के पहले दिन ही पर्यटकों को सैर सपाटे के लिए कोई शुल्क नहीं देना पड़ा है। पर्यटन सत्र का शुभारंभ 15 नवंबर 2 बजे सिग्नेचर गेट से किया गया। महोप रेंज स्थित पिकनिक स्पॉट चूका बरसात के मौसम में हर साल 5 माह के लिए बंद कर दिया जाता है। लेकिन अब ये पिकनिक स्पॉट 15 नवंबर से देसी और विदेशी पर्यटकों से गुलजार हो चुका है। चूका बीच के 5वें सीजन को लेकर पिछले पखवाड़े से तैयारियां चल रही थीं। यहाँ पर बनी हटों को रंग रोगन किया गया है, नया रूप दिया गया है। पर्यटन सत्र को देते हुए सभी जंगल मार्गों को भी दुरुस्त किया गया है। चूका बीच में एक बैबो हट, 4 कमरे वाले 2 थारू हट, एक अरण कुटी है। वहीं पर्यटकों की जानकारी के लिए एक फोटो गैलरी है, जिसमें वन क्षेत्र के प्रमुख स्थान और वन्य जीवों की जानकारी दी गई है। कैंटीन भी है, जिसमें पर्यटकों की पसंद के मुताबिक भोजन मुहैया कराया जाता है। टाइगर रिजर्व में पर्यटक जंगल सफारी का आनंद लेते हैं। इसमें वन विभाग की 5 जिनान सफारी नेहरू ऊर्जा उद्यान के गेट पर खड़ी होती हैं। इसके अलावा 16 प्राइवेट जिप्सी मुस्तफाबाद गेट पर खड़ी रहती हैं। पर्यटन सत्र को लेकर सभी तैयारी हो चुकी हैं। पहले दिन पर्यटकों को सैर सपाटे की सुविधा निःशुल्क दी गई है। चूका स्पॉट में आने वाले सैलानियों को भारी परेशानी का भी सामना करना पड़ता है। स्पॉट के आसपास चूका स्पॉट के प्रचार और प्रसार हेतु कोई बैनर होर्डिंग नहीं लगाया गया है। लोग भटकते हुए यहाँ पर पहुँचते हैं। यही नहीं, न कोई एम्बुलेंस है और न ही कोई फायर ब्रिगेड की गाड़ी। बात यही अनियमितता की समाप्त नहीं होती। इसके अलावा स्पॉट पर कोई भी वन विभाग का अधिकारी उपस्थित नहीं रहता।
सफारी के दौरान यदि कोई दुर्घटना हो जाए तो इसका कोई भी बंदोबस्त नजर नहीं आता, जबकि टाइगर रिजर्व एरिया होने के कारण पीलीभीत हमेशा सुर्खियों में बना रहे। पीलीभीत के उत्तर प्रदेश एक ऐसा जनपद जहां इसको मिनी पंजाब के रूप में कहा जाता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं एक पीलीभीत जनपद में अगर पर्यटक स्थल के रूप में अगर किसी को बनाया गया है तो चूका स्पॉट है। वो चूका स्पॉट जहां पर लोगों को लुभाने के लिए तरह तरह की चीज़ें सोशल मीडिया पर वायरल की जा रही हैं, समाचार पत्रों में दिया जा रहा है। लेकिन आज जब यहाँ मैं एबी न्यूज़ का संपादक विनय पाठक यहाँ मैं खुद चल कर आया तो मैंने देखा यहाँ तमाम अव्यवस्थाओं का आलम है। सबसे पहले जब मैं यहाँ पर पहुँचा तो यहाँ पर हमने सड़क पे जो मैप होता है उसके हिसाब से कहीं कोई बोर्ड नज़र नहीं आया कि यहाँ से आपको टिकट की बिक्री करनी है या क्या करना है। आप देख सकते हैं पीलीभीत टाइगर रिजर्व बुकिंग काउंटर। जी हाँ, प्रवेश शुल्क प्रति व्यक्ति 100 रुपये, प्रथम दिवस, इस तरह से तमाम चीज़ें इस पे दी गई हैं। यहाँ पर जीएसटी अभी भी 18% दिखाया जा रहा है, जबकि यहाँ के जब हमने वन अधिकारियों से बात की तो उन्होंने कहा जीएसटी कम कर दी गई है, लेकिन किस तरह का जीएसटी कम किया अभी तक इन्होंने बोर्ड पे नहीं दर्शाया। यही नहीं, इसके साथ ही कई नियम दिखाए गए कि भ्रमण के लिए ये मैं समझता हूँ वन विभाग की तरफ से कहीं ना कहीं ठीक नज़र आता है, क्योंकि सुरक्षा व्यवस्था और व्यवस्था के अनुसार इनका उचित है। लेकिन मैं अगर सही मायनों में अगर देखूं तो यहाँ पर हमने एक बात महसूस की है, पर्यटक स्थल होने के कारण ग्रामीण दूर दराज क्षेत्र में यहाँ पर इनका जो रेट इन्होंने फिक्स किया है तो कहीं ना कहीं इन्होंने 2 भागों में बांटा है, एक इनका सफारी, दूसरा चूका स्पॉट। तो कहीं ना कहीं इतना अधिक इन्होंने रेट बना रखा है जिससे अगर कोई यहाँ पे आता है, पर्यटक यहाँ पे आता है तो कहीं ना कहीं उसको अपनी जेब ढीली करनी पड़ती है। यहाँ पे एक हमारे संदीप खंडेलवाल जी यहाँ पर आए हैं चूका स्पॉट में, मैं उनसे बात करूंगा कि किस तरह क्या महसूस करते हैं। हम आज पहली बार यहाँ पे आए हैं। एक तो हमें रोड पे ही पहले भ्रमित हो गए, आगे चले गए, कोई बोर्ड नहीं लगा हुआ है। उसके साथ साथ यहाँ पे सुविधा नाम की चीज़ फिलहाल तो हमें नज़र नहीं आई। हाँ, यहाँ पे पॉकेट ढीली करने का पूरा इंतजाम हमें नज़र आ रहा है। ये जो है इस हिसाब से इसको डेवलप करा जा रहा है, लेकिन यहाँ ऐसा उचित नहीं लग रहा है हमें कुछ भी। संदीप जी, मैं मुंबई से आया हूँ, आप पूरनपुर के रहने वाले हैं जी। कैसा महसूस करते हैं जब पीलीभीत में पहली बार चूका स्पॉट एक पर्यटक स्थल पीलीभीत में पहली बार, लेकिन अधिकारियों का ना होना, यहाँ पर फॉरेस्ट रेंजर नहीं, डिप्टी रेंजर नहीं, जब हमने देखा तो यहाँ पे कोई घटना घटित होती है, टाइगर रिजर्व क्षेत्र है, तो ऐसे में क्या स्थिति का सामना करना पड़ेगा? कोई ना कोई यहाँ पे जिम्मेदार व्यक्ति हर समय उपलब्ध होना चाहिए। जिस हिसाब से इसको दर्शाया जा रहा है, अब इसको आज ही कल पेपर में दिया हुआ था कि दिल्ली और लखनऊ से जोड़ा जाएगा, जो यहाँ पे सुविधाएं देने की बात कही जा रही हैं, उस हिसाब से यहाँ पे मुझे नहीं नज़र आ रहा है कि ऐसी कोई व्यवस्था है, जब चाहिए थी अच्छी से अच्छी व्यवस्था। ये थे संदीप खंडेलवाल जो पूरनपुर आसपास में ही माधव टांडा के पास आगे पूरनपुर है, वहाँ के रहने वाले हैं, जिन्होंने कहा कि यहाँ पर कोई ना कोई अधिकारी जिम्मेदार हर समय बना रहना चाहिए, और यही नहीं, एक ऐसी व्यवस्था रहना चाहिए कि कोई भी आए, कोई भी व्यक्ति आए तो कम से कम पर्यटक स्थल का लुत्फ ले सके। इस तरह का रेट का मैप होना चाहिए। लेकिन अभी तक ना तो कोई, हम जिससे बात करने के लिए खड़े थे, अभी तक यहाँ पर रेंजर को हमने कई बार फोन लगाया, उन्होंने फोन नहीं उठाया। इसके बाद डिप्टी रेंजर को बताया गया, यहाँ पर उपस्थित है, उनसे भी बात करने की कोशिश की गई, लेकिन उनसे भी मुलाकात नहीं हुई। तो आप समझ सकते हैं कि क्या आलम चूका स्पॉट है। सरकार ने चूका स्पॉट को विकसित करने के लिए मोटी रकम भी खर्च की है, लेकिन आप स्पॉट के मुहाने से ही देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि स्पॉट को विकसित करने में घोर लापरवाही बरती गई है। मात्र एक बोर्ड सालों से लगा है जो विभाग की उदासीनता की कहानी कह रहा है। हम किसी पर्यटन स्थल को बनाते हैं और विकसित करते हैं तो उसके आकर्षण के लिए खास योजना तैयार करते हैं, जिससे सैलानी आकर्षित होकर पर्यटन स्थल पर आ सके।
सफारी के दौरान यदि कोई दुर्घटना हो जाए तो इसका कोई भी बंदोबस्त नजर नहीं आता। वहीं चूका स्पॉट पर विभागीय अधिकारी कर्मचारियों की लापरवाही भी देखने को मिलती है। दूर दराज से आने वाले पर्यटकों को यहाँ पर जो सहूलियत मिलनी चाहिए वो अभी तक मुहैया विभाग के द्वारा नहीं कराई गई है, जिससे पर्यटकों में काफ़ी रोष देखा जा सकता है। लेकिन इस पर्यटन स्थल पर ऐसा कुछ भी आकर्षण दिखाई नहीं पड़ता जिससे पहली नज़र में ही सैलानी आकर्षित हो सके। यहाँ तक कि सैलानियों को बैठने का उचित प्रबंध भी नहीं है। चूका स्पॉट पर सफारी करने आने वाले परिवारों के बच्चे यहाँ पर कोई गार्डन न होने के कारण काफ़ी मायूस हो जाते हैं। ये भी एक गंभीर मामला है। बात तो इस क्षेत्र की प्रकृति की छटा है जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करती है और लोग सफारी का यहाँ आनंद उठाने आते हैं। एबी न्यूज़ का पीलीभीत के वन विभाग के अधिकारियों से और प्रशासनिक अधिकारियों से, यही नहीं जनप्रतिनिधियों से भी गुजारिश है, अपील और विनती है, आग्रह रहेगा कि पीलीभीत की पहचान बनाने में इस पर्यटक स्थल को मनोरम आकर्षण पैदा करने का और अधिक मिलकर प्रयास करें, जिससे पीलीभीत पर्यटन के क्षेत्र में अपनी अलग पहचान बना सके। विनय पाठक को दीजिए इजाज़त, हम फिर मिलते हैं नए सफ़र के साथ। नमस्कार।